ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਪੰਜਾਬ ਕੀ ਬਾਤ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਦੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਕਿਸ ਪਾਰਟੀ ਵਿੱਚ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਹੋਏਗੀ ਇਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਸਸਪੈਂਸ ਲਗਾਤਾਰ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿਆਸ ਨੇ ਉਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਹੁਣ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੇ ਟਵੀਟ ਕੀਤਾ ਤੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕ੍ਰਿਕਟ ਦੇ ਇਸ ਮਹਾਨ ਖਿਡਾਰੀ ਲਈ ਦਾ ਉਹ ਸਨਮਾਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਸਿੱਧੂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਈ ਸੀ ਪਰ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੋਈ ਸ਼ਰਤ ਨਹੀਂ ਰੱਖੀ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਹੋਰ ਵਕਤ ਮੰਗਿਆ ਤੇ ਉਸ ਵਕਤ ਮੰਗਣ ਦਾ ਸਨਮਾਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਅੱਗੇ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਸਿੱਧੂ ਪਾਰਟੀ ਜੁਆਇਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਪਰ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਨਮਾਨ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਗੇ ਪਰ ਇਸ ਵਿਚਾਲੇ ਵੱਡਾ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਸ਼ਰਤ ਨਹੀਂ ਰੱਖੀ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇੰਨਾ ਵਕਤ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿਉਂ ਲਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਗਲੀ ਖਬਰ ਵੀ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਹੀ ਹੈ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ 21 ਵਿਧਾਇਕਾਂ ਦੀ ਚੋਣ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅੱਜ ਸੁਣਵਾਈ ਹੋਣੀ ਹੈ ਦਿੱਲੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਹ ਸੰਸਦੀ ਸਕੱਤਰ ਜਿਹੜੇ ਨਿਯੁਕਤ ਕੀਤੇ ਸਨ ਤੇ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਅੱਜ ਸੁਣਵਾਈ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅਯੋਗਤਾ ਦੀ ਤਲਵਾਰ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਲਟਕ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਯੋਗ ਵੀ ਕਰਾਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਵੀ ਕਿਆਸ ਲਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਪੱਤਰਕਾਰ ਪੰਕਜ ਕਪਾਹੀ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਲਾਈਵ ਜੁੜ ਰਹੇ ਨੇ ਪੰਕਜ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿੰਨੇ ਵਜੇ ਸੁਣਵਾਈ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕੀ ਕੁਝ ਖਾਸ ਅੱਜ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਹੈ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਚਾਹਵਾਂਗੇ ਕਿਉਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਮਾਮਲਾ ਜਿਹੜਾ ਚੋਣ ਕਮਿਸ਼ਨ ਤੋਂ ਪਹੁੰਚਿਆ ਜੀ ਪੰਕਜ ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਦਿੱਕਤ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਪਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ 21 ਪਾਰਲੀਮਾਨੀ ਸਕੱਤਰ ਜਿਹੜੇ ਨਿਯੁਕਤ ਕੀਤੇ ਸਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਚੈਲੰਜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨਿਯੁਕਤੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਚੋਣ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਸੁਣਵਾਈ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਪੱਖ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਚੋਣ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਕੋਲ ਰੱਖਣਾ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਅਯੋਗਤਾ ਦੀ ਤਲਵਾਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਲਟਕਦੀ ਹੋਈ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਅੱਗੇ ਵੱਧਦੇ ਹਾਂ ਅਗਲੀ ਖਬਰ ਵੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ ਲਈ ਆਪਣੇ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਦੀ ਦੂਜੀ ਲਿਸਟ ਵੀ ਜਾਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਦੂਜੀ ਲਿਸਟ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ 13 ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਪਰ ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਆਪ ਦੇ ਕਨਵੀਨਰ ਸੁੱਚਾ ਸਿੰਘ ਛੋਟੇਪੁਰ ਨਿਰਧਾਰਤ ਰਹੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਦੀ ਦੂਜੀ ਲਿਸਟ ਜਾਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਪੰਜਾਬ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਇੰਚਾਰਜ ਸੰਜੀ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਪਰ ਪਹਿਲੀ ਲਿਸਟ ਵਾਂਗ ਦੂਜੀ ਲਿਸਟ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਕਨਵੀਨਰ ਸੁੱਚਾ ਸਿੰਘ ਛੋਟੇਪੁਰ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਆਪਣੀ ਦੂਜੀ ਲਿਸਟ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਦੂਜੀ ਲਿਸਟ ਵਿੱਚ 13 ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਸ਼ਾਮਲ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 13 ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਲਿਸਟ ਵਿੱਚ ਨੇ ਉਸ ਵਿੱਚ ਤਲਵੰਡੀ ਸਾਬੋ ਤੋਂ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਬਰਜਿੰਦਰ ਕੌਰ ਨੂੰ ਟਿਕਟ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕਾਂਗਰਸ ਛੱਡ ਕੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਅਮਨ ਅਰੋੜਾ ਨੂੰ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਸੁਨਾਮ ਤੋਂ ਟਿਕਟ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਟਿਕਟਸ ਕੀ ਲਿਸਟ ਜਾਰੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਲਿਸਟ ਮੇ 19 ਲੋਗੋ ਕਾ ਨਾਮ ਥਾ ਦੂਸਰੀ ਲਿਸਟ ਆਜ ਜੋ ਜਾਰੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸ ਮੇ 13 ਕੈਂਡੀਡੇਟਸ ਕਾ ਨਾਮ ਹੈ ਉਧਰ ਪੰਜਾਬ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਇੰਚਾਰਜ ਸੰਜੇ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਦੀ ਚੋਣ ਪੂਰੀ ਜਾਂਚ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਵਿਲ ਸੇ ਜੋ ਨਾਮ ਆਤੇ ਹੈ ਫਿਰ ਕੈਂਪੇਨ ਕਮੇਟੀ ਮੇ ਨਾਮ ਆਤੇ ਹੈ ਫਿਰ ਸਕ੍ਰੀਨਿੰਗ ਕਮੇਟੀ ਮੇ ਆਤੇ ਹੈ ਫਿਰ ਪੀਐਸਸੀ ਮੇ ਆਤੇ ਹੈ ਹਮਾਰਾ ਤਰੀਕਾ ਕਾਫੀ ਟ੍ਰਾਂਸਪੇਰੈਂਟ ਹੈ ਔਰ ਕਈ ਲੈਵਲ ਪੇ ਚੈੱਕ ਹੈ ਅਗਰ ਉਸਮੇ ਕਹੀਂ ਵੀ ਕਿਸੀ ਕੇ ਖਿਲਾਫ ਉਸਕੀ ਇਮੇਜ ਗੜਬੜ ਮਿਲਤੀ ਹੈ ਤੋ ਹਮ ਉਸਕੋ ਆਪਣਾ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਨਹੀਂ ਬਨਾਤੇ ਹੈ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਟਿਕਟ ਐਲਾਨਣ ਵਕਤ ਸੁੱਚਾ ਸਿੰਘ ਛੋਟੇਪੁਰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਏ ਸਨ ਤਾਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਸਫਾਈ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਕਿਸੇ ਨਿੱਜੀ ਕੰਮ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕੇ ਪਰ ਦੂਜੀ ਲਿਸਟ ਜਾਰੀ ਕਰਨ ਵੇਲੇ ਵੀ ਸੁੱਚਾ ਸਿੰਘ ਛੋਟੇਪੁਰ ਦੇ ਨਾਂ ਪਹੁੰਚਣ ਤੇ ਕਈ ਸਵਾਲ ਖੜੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਪਾਰਟੀ ਵਿੱਚ ਕੀ ਸਭ ਕੁਝ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੈ ਰਾਜਨ ਗੁਸਾਈ ਦੇ ਨਾਲ ਬਿਊਰੋ ਰਿਪੋਰਟ ਜ਼ੀ ਮੀਡੀਆ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸੱਤਾ ਤੇ ਕਾਬਜ਼ ਹੋਣ ਦਾ ਸੁਪਨਾ ਦੇਖ ਰਹੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਹੁਣ ਇਲਜ਼ਾਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘਿਰਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਤੇ ਟਿਕਟਾਂ ਵੇਚਣ ਦੇ ਗੰਭੀਰ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲੱਗ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਇਹ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾਉਣ ਵਾਲੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਹੀ ਲੋਕ ਨੇ ਉਧਰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਪਵਿੱਤਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਇਲਜ਼ਾਮਾਂ ਨੂੰ ਬੇਬੁਨਿਆਦ ਦੱਸਿਆ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਕੇਸ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ 'ਚ ਟਿਕਟਾਂ ਵੇਚੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਲੱਖਾਂ ਤੇ ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਏ 'ਚ ਟਿਕਟ ਦੀ ਬੋਲੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਇਹ ਇਲਜ਼ਾਮ ਸਿਆਸੀ ਵਿਰੋਧੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕੌਂਸਲ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਪਵਿੱਤਰ ਸਿੰਘ ਵੱਲੋਂ ਲਾਏ ਗਏ ਨੇ
आम आदमी पार्टी के फाउंडर मैंबरों चो एक पवित्र सिंह ने दसिया कि फिलौर हल्के तो महिला विंग पंजाब की ज्वाइंट सकत्र लखविंदर कौर की टिकट संबंधी उन्हों की 15 अगस्त की शाम को हिम्मत सिंह शेरगिल के घर पंजाब मामलों के इंचार्ज संजय सिंह ते दुर्गेश पाठक नाल मुलाकात हुई। पर इस मीटिंग दौरान वो उस वक्त हक्के बक्के रह गए जो उन्हों तो टिकट बदले 50 लाख रुपए की मांग की गई। उधर पवित्र सिंह ने कहा कि उन्हें इसकी शिकायत अरविंद केजरीवाल को की थी पर इससे कोई कार्रवाई नहीं हुई। दुर्गेश पाठक जी ने बिल्कुल जी सनोखी गल्ला कीतियां, हम ऐसे कर रहे हैं कि पार्टी चाहती है कि कोई 2 करोड़ कोई 2.5 करोड़ रुपया पार्टी को डोनेशन दे, हमें कैश जमा कराए हमारे पास। आप नेशनल काउंसिल के मेंबर हो, आप दोनों ने पार्टी को बनाने के लिए बहुत काम किया है, हर कैंपेन में काम किया है, इसलिए आपसे हम सिर्फ इतना कहेंगे कि आप 50 लाख रुपया कैश हमारे पास जमा करा दो। अरविंद केजरीवाल जी को मैसेज भेजे गए, टेक्स्ट किए गए, ईमेल्स भेजिया गई है, लेकिन कोई जवाब नहीं आ रहा। उधर आम आदमी पार्टी का कहना है कि जेड़े लोग आप टिकटों के लालच में आए सन जदों उन्होंने टिकट नहीं मिली तो अजिहे बयान दे रहे। गेट पे बाहर एक बोर्ड लगा हुआ है, उसमें क्लियर लिखा हुआ है कि अगर आप सब कुछ छोड़कर देश बदलने का जज्बा लेकर इस संगठन में आते हैं आपका स्वागत है, अगर आप सिर्फ टिकट के लिए आते हैं तो आपको हम स्पष्ट करना चाहते हैं कि आम आदमी पार्टी की पूरी राजनीति का चुनाव लड़ना एक छोटा सा हिस्सा है, इसकी जानकारी रखने वाला व्यक्ति कभी भी बेसिर पर के आरोप नहीं लगते। जो एलीगेशन है विदाउट प्रूफ उन्होंने पब्लिक डोमेन के जो उभारिया जाता है वो एक झूठ लोगों तक पहुँचता है, तो असी मिस्टर पवित्र सिंह जिन्होंने तो उन्होंने वाइफ लखविंदर कौर जिन्होंने बिल्कुल विदाउट एनी एविडेंस ये झूठे इल्जाम लगाए है, असी उन्होंने आम आदमी पार्टी उन्होंने क्रिमिनल डेफिमेशन तो सिविल डेफिमेशन की कार्रवाई करने लगी है। पवित्र सिंह वालों लाए गए इल्जामों तो बाद विरोधियों ने भी आम आदमी पार्टी से निशाना साधिया ते कहा कि हुण बिल्ली थैलियों बाहर आ गई है। ये तो पब्लिक डोमेन दे विच है, पब्लिक दे विच गल है, पहलों आ चुकी है कि ये लोग केवल तो केवल पंजाब नूं लुटन वास्ते आए ने। जिहड़े पहले भी इन्हां दे जिन्ने भी व्यक्ति सीनियर्स ने वह भी इसे गल दे एलीगेशन दसा रहे भी टिकटां विक रहीआं ने। आम पार्टी टिकट ना वेचदी हुंदी ते कई सज्जन सिंह चीमा वर्गे बंदियां नूं टिकटां दे दिंदे जिहड़े SP रहे ने, कि अमरजीत सिंह जिहड़ा रोपड़ तो टिकट दित्ती जे ट्रांसपोर्टर ने उन्हां नूं टिकटां दे दिंदे, उह टिकटां आप वेच दिंदे ने, इल्जाम दूजिआं ते लो। विरोधियों के नाल नाल हुण अपणिआं वल्लों भी आम आदमी पार्टी ते गंभीर इल्जाम लगाए जा रहे ने। इस तों पहलां भी पार्टी वल्लों जारी कीती 19 उम्मीदवारां दी लिस्ट ते सुच्चा सिंह छोटेपुर अपना इतराज़ जाहर कर चुके ने। चंडीगढ़ तों पुनीत परिंजा दे नाल राजन गुसाई, जी मीडिया अमृतसर। पंजाब सरकार दे वल्लों चंडीगढ़ दे वक्त तों प्रशासक दी नियुक्ति दे विरोध ते हुण केंद्र सरकार ने अपना फैसला वापस ले लिया। पंजाब दे गवर्नर ही हुण चंडीगढ़ दे प्रशासक होणगे। उधर इस मामले ते हुण सियासत भी शुरू हो गई है। चंडीगढ़ दे प्रशासक नूं वक्त तों नियुक्त करन दे 32 साल पुराने फैसले नूं केंद्र सरकार ने जिस तरह बदलिया, चंद घंटियां विच ही केंद्र ने अपने फैसले नूं वापस ले लिया। 32 साल तो पंजाब के गवर्नर को ही चंडीगढ़ के प्रशासक की जिम्मेवारी मिली हुई थी, पर पंजाब के नवे गवर्नर VP सिंह बदनौर के नाल प्रशासक के तौर पर साबका IAS अधिकारी और केरल में BJP के आगू अल्फोंस कंथानम नूं प्रशासक नियुक्त कर दिता गया सी। पर मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल के दबाव की वजह करके हुण केंद्र ने अपना फैसला वापस ले लिया। एंड रिजल्ट है कि पंजाब का गवर्नर ही वो एडमिट रहेंगे। उधर केंद्र सरकार ने भावें अपना फैसला वापस ले लिया, पर मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल चंडीगढ़ नूं लेके हुए विवाद की जिम्मेवार कांग्रेस नूं दस रहे ने। उधर सूबा कांग्रेस प्रधान कैप्टन अमरिंदर सिंह चंडीगढ़ की वक्तों प्रशासक नियुक्त करने लिए BJP नूं जिम्मेवार मानते हैं, जबकि आपने कहा कि कांग्रेस ने दबा हेठ U-turn लिया है। उधर BJP नूं पंजाब लिए वक्तों प्रशासक नियुक्त करने में कोई बुराई नजर नहीं आ रही। राजीव लौंगोवाल अकॉर्ड का हिस्सा सी और यही इशू सी जिदे नाल पंजाब भखिया सी। एक बार असी फिर नहीं चाहते, ये BJP की मेहरबानी है एंड BJP वो हटाए। पंजाब का गवर्नर रखने का मतलब सी कि असी एक्सैप्ट कर लिया कि पंजाब का एक कैपिटल है और जदों हरियाणा अपना बना लूगा फिर पंजाब का हो जाऊ। हुण तुसीं ओ लाइन ही कट रहे हो,
विच इज टोटली इरिस्पोंसिबल एंड पंजाब इस नु बिल्कुल नहीं मनेगा। एज पंजाब इकाई सानू लगता है, एज पंजाब यूनिट लगता है कि अगर इन ना कर दे तो चंगा सी, पर किता है तो इहदा कोई पंजाब दा जिहड़ा चंडीगढ़ के उपर हक है उहदे उपर की क्वेश्चन जी हजे तुसी हाँ देख लो अज इन्होंने किवें यू टर्न लिया है। सो यू काइंडली सी चंडीगढ़ खिसदा है पंजाब जां हरियाणा दा। इस मुद्दे ते दोवां ही सूबियां विच सियासत हमेशा तो सरगर्म रहिंदी है। चोणां तो ठीक पहलां केंद्र सरकार ने जिस तरह नाल चंडीगढ़ लई वक्तों प्रशासक नियुक्त करन दा फैसला कीता सी उस ते सियासत ना होए इस लई केंद्र सरकार ने अपने ही फैसले ते यू टर्न लै लिया। राजन गोसाई दे नाल पुनीत परिंजा जी मीडिया। रखड़ पुन्या मौके बाबा बकाला सजियां सियासी कॉन्फ्रेंसां विच अकाली दल दे प्रधान अते उप मुख्यमंत्री सुखबीर सिंह बादल ने कांग्रेस अते आम आदमी पार्टी ते जम के निशाना लाया। सुखबीर बादल ने कहा कि कांग्रेस कोल कैप्टन सरकार वेले गिणवाउण लई इक कम भी नहीं है। उधर कांग्रेस ने भी उसे अंदाज जवाब दिता। बाबा बकाला विच सजी अकाली दल दी सियासी स्टेज ते मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल, डिप्टी सीएम सुखबीर सिंह बादल दे नाल माजी दे सारे दिग्गज अकाली दल दे आगू मौजूद सन। चोणां नजदीक होण करके अपनी सरकार दे प्राप्तियां गिणवाउण दे नाल विरोधी धिर आम आदमी पार्टी अते कांग्रेस दे जम के निशाने लगाए गए। डिप्टी सीएम सुखबीर सिंह बादल ने तंज कसते हुए कहा कि उन्हां विधानसभा दी कारवाई दौरान कांग्रेस दे विरोधी धिर दे आगू चरणजीत सिंह चन्नी नूं कैप्टन सरकार दी प्राप्ति गिणवाउण दी चुनौती दित्ती सी, पर ओह इक वी काम नहीं गिणवा सके, जदकि कांग्रेस दा दावा है कि विधानसभा दी कारवाई नूं तोड़ मरोड़ के पेश कीता गया सी। ਵਿਧਾਨਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੀ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਪ੍ਰਾਪਤੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੱਟ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਬਾਹਰ ਸ਼ੋਅ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਹੈ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਕਿ ਇੱਕ ਵੀ ਕਿਸਾਨ ਨੇ 5 ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਆਤਮਹੱਤਿਆ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਕੈਪਟਨ ਦੇ ਰਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਉਸ ਵਕਤ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਦੇ ਰੇਟ ਸੀ ਜਿਹੜੇ 5 ਲੱਖ ਤੋਂ 35 ਲੱਖ 'ਤੇ ਗਏ। ਕਾਂਗਰਸ 'ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਾਰੀ ਸੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ 'ਤੇ ਸਿਆਸੀ ਹਮਲਾ ਕਰਨ 'ਤੇ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਅਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦੋਵਾਂ ਦੇ ਵਾਅਦਿਆਂ ਤੋਂ ਜਨਤਾ ਨੂੰ ਬਚਣ ਦੀ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ, ਜਦਕਿ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੇਕਰ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨਾਲ ਲੜਨ ਲਈ ਵਰਤਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੇਕਰ ਅਜਿਹਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਇਸ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਵਿਕਾਸ ਦੀ ਬ੍ਰੇਕ ਲੱਗ ਜਾਵੇਗੀ। ਰੱਖੜ ਪੁੰਨਿਆ ਮੌਕੇ ਬਾਬਾ ਬਕਾਲਾ ਦੀਆਂ ਸਿਆਸੀ ਸਟੇਜਾਂ ਤੋਂ ਹਰ ਇੱਕ ਪਾਰਟੀ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਤੇ ਸਿਆਸੀ ਹਮਲਾ ਕਰਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆਈ। ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵੱਲੋਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਅਤੇ ਉਪ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਸਨ, ਤਾਂ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਸਟੇਜ ਦੇ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ, ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਅਤੇ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਉਧਰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵੀ ਸਿਆਸੀ ਦਿਗਜਾਂ ਨੇ ਸਟੇਜ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ। ਰਾਜਨ ਗੋਸਾਈ ਦੇ ਨਾਲ ਬਿਊਰੋ ਰਿਪੋਰਟ, ਜ਼ੀ ਮੀਡੀਆ, ਬਾਬਾ ਬਕਾਲਾ। ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਸੂਬੇ ਭਰ ਵਿੱਚ 2000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਮੁਫਤ ਦਵਾਈਆਂ ਦੀਆਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਖੋਲ੍ਹੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਪ੍ਰਗਟਾਵਾ ਉਪ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਨੇ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਯੋਜਨਾ ਨੂੰ ਆਖਰੀ ਰੂਪ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਚੋਣਾਂ ਸਿਰ ਤੇ ਨੇ, ਅਜਿਹੇ ਵਿੱਚ ਅਕਾਲੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਵਿਕਾਸ ਕਾਰਜਾਂ ਨੂੰ ਅਮਲੀ ਜਾਮਾ ਪਹਿਨਾਉਣ ਦੀ ਰਫ਼ਤਾਰ ਤੇਜ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ। ਇਸ ਸਿਲਸਿਲੇ ਵਿੱਚ ਸੂਬੇ ਦੇ ਡਿਪਟੀ ਸੀਐਮ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਪਹੁੰਚੇ, ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੋਗਾ ਰੋਡ 'ਤੇ 75 ਕਰੋੜ ਦੀ ਲਾਗਤ ਨਾਲ ਬਣਨ ਵਾਲੇ ਓਵਰ ਬ੍ਰਿਜ ਦਾ ਨੀਂਹ ਪੱਥਰ ਰੱਖਿਆ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਮੁਹੱਲਾ ਕਲੀਨਿਕ ਨੂੰ ਫਲੌਪ ਕਰਾਰ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਸੂਬੇ ਭਰ ਵਿੱਚ 2000 ਦੁਕਾਨਾਂ ਖੋਲ੍ਹਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਸਰਕਾਰੀ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਦੀ ਲਿਖੀ ਦਵਾਈ ਫ੍ਰੀ ਵਿੱਚ ਵੰਡੀ ਜਾਏਗੀ। ਸੁਖਬੀਰ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਦੀ ਖੋਲ੍ਹੇ ਗਏ ਮੁਹੱਲਾ ਕਲੀਨਿਕ ਛੋਟੀਆਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਨੇ,
जबकि पंजाब सरकार ने मरीजों को फ्री दवाई मुहैया करवाने का खाका तैयार किया। कोई मोहल्ला क्लीनिक नहीं, एक दुकान खोली है मोहल्ला क्लीनिक, एक असी फ्री मेडिसिन शॉप है, और क्लीनिक नहीं है, फ्री मेडिसिन शॉप है, प्रिस्क्रिप्शन चल रही है उन्होंने, उसे दवाई जी सरकारी अस्पताल जाने जो डॉक्टर प्रिस्क्राइब करूंगा उसे जाके फ्री ले सकते पूरे पंजाब। पंजाब सरकार की मुफ्त दवाई वंडन की योजना जनता को भी पा सकती है, बशर्ते दिखावे की बजाय लोगों को सही मायने के विच इसका फायदा हासिल हो। गुरदर्शन संधु, जी मीडिया, फिरोजपुर। जलंधर विच ईसाई भाईचारे वालों सद्भावना रैली की गई, जिस विच सूबे के उप मुख्यमंत्री सुखबीर सिंह बादल पहुंचे और इत्थे उन्होंने ईसाई भाईचारे लई कई अहम ऐलान किए। जलंधर विच ईसाई भाईचारे वालों करवाई गई मसीह सद्भावना रैली विच सूबे के उप मुख्यमंत्री सुखबीर सिंह बादल अते कैबिनेट मंत्री बिक्रम सिंह मजीठिया पहुंचे। रैली विच पंजाब भर तो ईसाई भाईचारे के लोग आए हुए सन। रैली नूं संबोधन करदिआं उप मुख्यमंत्री ने ईसाई भाईचारे लई कई अहम ऐलान किए। सुखबीर बादल ने कहा कि पंजाब के हर पिंड विच ईसाई भाईचारे लई ग्रेवयार्ड बनाउण वास्ते 100 करोड़ रुपए खर्चे जाएंगे और पिंडा विच रहिंदे भाईचारे नाल संबंधित गरीब लोगों नूं 5-5 मरले के प्लाट भी दिते जाएंगे। उन्हां यह भी ऐलान किया कि माझा इलाके विच मदर ट्रेसा का पुत भी लाया जाएगा। असी अगले 2-2.5 महीने के अंदर पूरे पंजाब विच असी जिथे ग्रेवयार्ड नहीं है उत्थे बनाए जाएंगे। असी 100 करोड़ रुपया उस काम वास्ते रखे। गरीब क्रिश्चियन भाईचारा रहता जिन्हें कोई कोई जगह नहीं, असी लिस्ट बना के 5-5 मरले उन्होंने पिंड पंचायत की जमीन तो असी वह भी दे देंगे। एक बहुत वधिया खूबसूरत स्टैचू भी मदर टेरेसा जी का असी आप माझे की धरती से जिथे हुक्म करेंगे उत्थे लाया जाऊगा। कैबिनेट मंत्री बिक्रम सिंह मजीठिया ने कहा कि पंजाब देश का पहला अजिहा सूबा है जिथे ईसाई भाईचारे के लिए ईसाई वेलफेयर बोर्ड बनाया गया है। ये वेलफेयर बोर्ड सिर्फ इसलिए नहीं बनाया कि आज चेयरमैन साहब बन गए या 2-3 नौ होर बलविंदर जौन जी या बंटी जी बन गए, एक बड़ी सोच नाल बनाया कि तुसी सरकार के नाल हिस्सा बन के भागीदारी बन के उन्होंने मुसीबतों नूं मुश्किलों नूं हल करन वास्ते साडे नाल कदम मिला के चलो। ईसाई वेलफेयर बोर्ड बनाउण अते दूजियां मंगां पूरियां कीते जाण ते बिशप फ्रेंको मुलाकल ने उप मुख्यमंत्री दा धन्नवाद कीता। असीं पंजाब सरकार दा धन्नवाद करना सी क्योंकि पंजाब सरकार ने क्रिश्चियन वेलफेयर बोर्ड बनाया, उहदे नाल 200 यूनिट बिजली ईसाईआं दे लई माफ कीती। रैली दे दौरान ईसाई भाईचारे वल्लों उप मुख्यमंत्री अते कैबिनेट मंत्री बिक्रम सिंह मजीठिया दा विशेष तौर ते सन्मान कीता गया। रैली दे विच माझे अते दुआबे नाल संबंधित कई होर सीनियर आगू भी पहुंचे। रजीव वधवा, सी मीडिया, जलंधर। डेरा सच्चा सौदा मुखी गुरमीत राम रहीम सिंह इंसा दे जन्मदिन दे मौके ते डेरे विच भंडारा कराया गया। इस दौरान देश विदेश तो लखां श्रद्धालुओं ने डेरा मुखी नूं वधाईआं दित्तीआं। ये खुशियां सिरसा के डेरा मुखी गुरमीत राम रहीम सिंह इंसा के जन्मदिन दियां ने। इस मौके पर डेरे विच विशाल भंडारे करवाए गए। देश विदेश तो लखां श्रद्धालु डेरा मुखी नूं जन्मदिन की वधाई देन पहुंचे। इस दे नाल ही इस मौके पर कुछ ब्याह भी करवाए गए और डेरा मुखी ने जोड़ियां नूं 25-25 हज़ार रुपए के चैक भेंट किए। इस दे अलावा उन्हां श्रद्धालुओं का धन्यवाद किया और उन्हां नूं आशीर्वाद भी दिता। सत्संग में शास्त्र राम जी दाता के रहमो करम के भंडारे पे आने का बहुत बहुत स्वागत करते हैं, मुबारकबाद कहते हैं और उसी सतगुरु वाला से दुआ करते हैं कि वो आपकी झोलियों में अपनी दया में रहमत के अलौकिक नजारे जरूर डालें। सबको बहुत बहुत आशीर्वाद। इस मौके पे डेरा मुखी ने तियां दे नां ते वंश चलाउण दी मुहिम कुलदा क्राउन ते भी जोर दिता। अपने जन्मदिन के मौके पर डेरा मुखी ने मानवता की भलाई लिए काम करने वाले कुछ लोगों सन्मानित भी किया। उत्थे ही पंजाब तो कांग्रेस के विधायक मोहम्मद सदीक और डेरा मुखी ने कुछ भजन भी गाए। विजय कुमार, जी मीडिया, सिरसा।
जी पंजाब हरियाणा हिमाचल ने हमेशा ही जन सरोकारां नाल जुड़े मुद्दों नूं प्रमुखता नाल चुकिया। जी पंजाब हरियाणा हिमाचल ने समाज के हर वर्ग दीआं मुश्किलां नूं जोर शोर नाल चुकिया अते उहनां नूं हल करवाउण विच वी अहम भूमिका निभाई है। वधिया सिहत सहूलतां हासिल करना सब दा हक है, पर सरकारी हस्पतालां च मरीजां नूं किहो जिहीआं सहूलतां मिलदीआं ने समय समय से जी पंजाब हरियाणा हिमाचल ने उहनां दा रियलिटी चैक कीता ते मरीजां नूं आ रहीआं मुश्किलां नूं प्रमुखता नाल चुकिया। पहली तस्वीर संगरूर दे सरकारी हस्पताल दी है, जिथे डॉक्टरां दी लेट लतीफी, दवाइयां दी घाट ते गंदगी दा मुद्दा असी अपने चैनल राहीं चुकिया। दूजी तस्वीर लुधियाणा दे सरकारी हस्पताल दी है, जिथे प्राइवेट कमरियां दे किराए विच 5 गुणा वाधा कीता गया सी, जिस नाल गरीब लोकां नूं इलाज करवाउण च मुश्किलां आ रहीआं सन ते इस मुद्दे नूं वी असी प्रमुखता नाल चुकिया। तीजी तस्वीर जलंधर दे सरकारी हस्पताल दी है, जिथे डॉक्टरां दी लेट लतीफी करके मरीजां नूं आ रहीआं मुश्किलां नूं जी पंजाब हरियाणा हिमाचल ने प्रमुखता नाल चुकिया। चौथी तस्वीर फरीदाबाद के सरकारी हस्पताल की है, जिथे बैड्स से फटिया हुई चादर, पीण वाले पानी की समस्या, बिजली की समस्या ते दवाइयां की घाट के मुद्दे नूं असी जोर शोर नाल चुकिया ते इस पासे सेहत विभाग का ध्यान दवाया। पंजवीं तस्वीर करनाल के सरकारी हस्पताल की है, जिथे हस्पताल के अंदर ते बाहर फैली गंदगी, पीण वाले पानी की कमी ते बैड्स की कमी करके मरीजां ते उन्हां दे नाल आए रिश्तेदारां नूं आ रही मुश्किलों नूं जी पंजाब हरियाणा हिमाचल ने प्रमुखता नाल दिखाया। छेवीं तस्वीर हिमाचल के चंबा के सरकारी हस्पताल की है, जिथे बैड्स की घाट करके मरीजों नूं भारी दिक्कतों का सामना करना पै रहा है। एक एक बैड से 3 से 4 बच्चों पाया जा रहा है, जिस नाल बच्चों और उन्हां दे मापिया वड्डी मुश्किल का सामना करना पै रहा है। जी पंजाब हरियाणा हिमाचल ने इन्हां सारे मामलों का नोटिस लिया, इन्हां खबरों नूं जोर शोर नाल चलाया, इन्हां दे हल तक अंजाम तक पहुँचाया।